दोस्तों रास्ते में जा रहे आदमी ने इस लड़की के मोबाइल के कवर को तोड़ देता है। उसके बाद ये लड़की रोने लग जाती है। उसके पापा को ये सब देख लेते हैं और उन्हें बहुत बुरा लगता है। तभी वो उस लड़की के लिए एक कुछ बनाने की सोचते हैं। तो ये एक लकड़ी के पीस को लेते हैं और उस पर अपनी कलाकारी को दिखाना शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों आपको क्या लगता है ये पापा अपनी बेटी के लिए क्या बना रहे होंगे? और लास्ट में एक जादुई तलवार कवर जैसा ही एक जादुई कवर को बनाकर तैयार कर देते हैं और लड़की इस कवर को पाकर बहुत खुश हो जाती है।